अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब। आज की वीडियो में मैं आपको एक हकीमी टोटका देने जा रहा हूँ एक मरीज़ के लिए। उस मरीज़ का नाम है पोको M3, यानी कि एक मोबाइल जो कि ये वाला मोबाइल है आपका पोको M3। इसका मैं आपको एक हकीमी टोटका देने जा रहा हूँ, क्योंकि जब ये मोबाइल लॉन्च हुए हैं इनके अंदर एक मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट आया, इनके प्रोसेसर का मसला आया। तकरीबन चले मैं ये नहीं कहता कि मेजॉरिटी का, लेकिन बहुत सारे मोबाइल के अंदर ये मसला आया है। अगर आपने भी ये मोबाइल लिया है या लेने का सोच रहे हैं, अभी नहीं मुझे पता कि अगर इन केस वैसे अभी तो मैन्युफैक्चर नहीं हो रहे होंगे, क्योंकि 1 साल 2 साल ज़्यादातर कोई भी मोबाइल होते हैं वो मैन्युफैक्चर होते हैं, उसके बाद वही मार्केट में सेल होते रहते हैं यूज़ में। लेकिन इन केस अभी भी मैन्युफैक्चर हो रहे हो तो अभी का मैं इस वक्त यानी कि ताज़ा सूरत-ए-हाल का नहीं कह सकता कि अब फॉल्ट है या उन्होंने दूर कर दिए। लेकिन जिस वक्त मैंने ये लिया था, जिस वक्त ये न्यू यानी कि मार्केट में आए थे मैन्युफैक्चर होके, इनके अंदर एक मैन्युफैक्चरिंग डिफॉल्ट है इनके प्रोसेसर के अंदर, जिसको हम कहते हैं डेड बूट प्रॉब्लम। आपने अगर ये मोबाइल लिया है, अगर 10 यूजर थे, 10 में से कम 2-3 ने ये लाजमी फेस किया होना है। आप गूगल के ऊपर सर्च करते रहे होंगे इसका सोल्यूशन, यूट्यूब के ऊपर भी करेंगे, आपको बहुत सारे सोल्यूशन बताए जाएंगे, लेकिन उनमें से कोई भी काम नहीं आएगा, क्योंकि मैंने खुद ये सारे ट्राई किया है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये समझे कि वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग था ना, कि जिसने पेनिसिलिन को इजाद कर दिया था, कि वो बड़े अरसे से एक जो आपकी है ना दवाई है एंटीबायोटिक जिसको कहते हैं, उसको काफ़ी अरसे से वो दुनिया तलाश में था कि किसी तरह खोज में था कि ये एक दवाई इजाद हो जाए, तो उससे नहीं हो पा रही थी। फिर अल्लाह ताला की तरफ से करना ऐसा हुआ कि बैक्टीरिया आके बैठा और वो रिएक्शन हुआ, जिससे उसको पता चला कि एंटीबायोटिक किस तरह बनानी है जो पेनिसिलिन है। तो बिल्कुल ऐसे ही ये समझे कि मुझे इसका हकीमी टोटका मिला है, तो मैंने कहा मैं आप लोगों से शेयर करूं, क्योंकि अदरवाइज इसका जो आप मार्केट से जाएंगे इलाज करवाने के डॉक्टर के पास, इसको ठीक कराने के लिए, इसको ड्रिप शिप लगवाने के लिए, उसका खर्चा 8,000 रुपये मिनिमम है। 8,000 रुपये का मतलब ये है कि जब मैंने ये मोबाइल लिया था इसकी कीमत ओरिजिनल 25,000 थी। अभी के लिहाज से मैं नहीं कह सकता कि अगर आप परचेज करें जो मार्केट में क्या, लेकिन 25,000 का मोबाइल ये मिला था। 25,000 के मोबाइल के अंदर आपको 8,000 रुपये का अगर इसका प्रोसेसर रिपेयर कराना, वो भी वो कहते हैं 50-50% चांसेस है, हो सकता है मोबाइल ही डेड हो जाए आपका। तो उसमें भी यानी कि एक तो ये समझे कि आप 25,000 के मोबाइल पे 8,000 रुपये लगाने जा रहे हैं, उसके बाद आपको कहते हैं 50-50% चांसेस है कि मोबाइल डेड हो सकता है, तो बहुत रिस्की काम है। दूसरा पैसों की बात है, 25,000 रुपये कौन 8,000 रुपये लगाएगा। 10-10,000 रुपये में तो मोबाइल मार्केट में अब जो यूज़ में आपको मिल जाते हैं। लेकिन इस मोबाइल का ये है कि इसकी बैटरी टाइमिंग ज़्यादा है, तो इसलिए ये रिलायबल है बैटरी के लिहाज से। मैं भी इसलिए मैंने ये लिया था कि 6000 mAh इसकी बैटरी है। तो सॉल्यूशन क्या है, सबसे पहले आप अगर यूट्यूब के ऊपर से सर्च करते हैं, मैंने भी किया था, मैं आपको ये उसका सबूत दिखा देता हूँ कि आपको ये नज़र आएगा। ये देखिए यहाँ से, ये साइड से आपको अगर नज़र आ रहा हो ना, तो ये सारा, और ये नीचे से भी देखिए कि टूटा हुआ है इसका जो कवर है ना, ये मैंने खुद ओपन किया था। क्योंकि जो यूट्यूब के ऊपर आपको सॉल्यूशन दिखाते हैं वो कहते हैं कि बैटरी है, बैटरी की स्ट्रिप आप उतारें और फिर उसको 1-2 मिनट बाद लगाए, इसकी बैटरी के प्रॉब्लम है, यानी कि चार्ज का मसला है। तो जब वो दोबारा आप यानी कि एक बार उतार के लगाएंगे तो उससे हो सकता है एकदम से इसको झटका मिले तो ये चल पड़े। इस तरह की यानी कि थ्योरीज वगैरह आप देखेंगे यूट्यूब पे, जो टॉप की वीडियोस है यही उसमें सॉल्यूशन बताते हैं कि बिना जो रिपेयरिंग करवाए जो आपको सॉल्यूशन मिल सकता है, वो ये बताया गया था। तो ये वाला भी कामयाब नहीं हुआ, मैंने इसका ये केस पूरा तोड़ दिया था। मैंने पेज का सर खुद खोला है, छुरियां मार के खोला है, जिस तरह भी अब छोड़ बड़ा मैंने यानी कि ट्राई किया। लेकिन फिर ऐसा है कि मैंने मोबाइल रख दिया था। अब मैं उसी चीज पे आ रहा हूँ कि खुद ब खुद जिस तरह वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह बैक्टीरिया खुद आगे बैठ गया था जब वो एक्सपेरिमेंट कर रहा था, और इसी तरह उठ के चला गया था एक दिन अपनी एक्सपेरिमेंट लैब से। तो इस मोबाइल का अब ये है कि मैंने इसी तरह इसको बंद पड़ा रहने दिया। मैं आपको वो टोटका बता रहा हूँ कि आपको पैसे ना लगाने पड़े, जाने ना पड़े। मैंने मोबाइल को तकरीबन जो नहीं है 1 हफ्ते के लिए बंद रहने दे दिया था। डेड बूट का ये हाँ आता भी 2 सूरतों में। किन 2 सूरतों में आएगा, किन 2 शक्लों में। एक तो मोबाइल यूज करते करते आपका हैंग हो जाएगा, उसके बाद ना बंद होगा ना ऑन होगा, कुछ भी नहीं होगा।
आपका मोबाइल टोटल हैंग हो गया और आप जब ये पूरी बैटरी ड्रेन हो जाएगी, ज़ीरो पे आके जो नहीं है ये खुद ही फिर बंद होगा, उसके बाद ये मोबाइल ऑन नहीं होगा। जो इसकी दूसरी सूरत-ए-हाल है वो इस तरीके से आपको उसका फेस करना पड़ेगा कि आप कोई भी गूगल प्ले स्टोर पे जाके ऐप डाउनलोड करने की कोशिश करेंगे, ऐप नॉट रिस्पॉन्डिंग, ऐप नॉट वर्किंग का आना शुरू हो जाएगा। कोई भी मैसेजिंग वाली ऐप ओपन करेंगे, कॉल लॉग वाली करेंगे, कोई भी ऐप ओपन करेंगे वो फोर्स शट डाउन होना शुरू हो जाएंगे। फिर आप मोबाइल को इसी वजह से तंग आके रीस्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। जैसे ही आप रीस्टार्ट करेंगे उसके बाद आपका मोबाइल ऑन नहीं होगा, स्क्रीन ब्लैक हो जाएगी। आप चाहे चार्जिंग करें, जो मर्जी करें, मोबाइल इसको कहते हैं कि डेड बूट प्रॉब्लम, ये आपको फेस करनी पड़ेगी। अब इसका हल क्या है? जो घर बैठे बैठे जो हकीमी टोटका है, आपने अपने मोबाइल को जो नहीं है बस छोड़ देना है, पड़ा हुआ जिधर है पड़ा रहने देना। अगर 40% आपकी बैटरी है तकरीबन, तो 2-3 दिन लग जाएंगे। अगर जो आपकी बैटरी 100% पे बंद हुआ है, 1 हफ्ते के लिए छोड़ दे। जब तक आपकी बैटरी बिल्कुल ज़ीरो पे ड्रेन आउट नहीं हो जाती, ड्रॉप नहीं कर जाती, तब तक आपका मोबाइल जो नहीं ऑन होने के चांस नहीं होने। अब जब आपका मोबाइल बिल्कुल ज़ीरो पे ड्रॉप हो जाएगा, फिर क्या होना है? फिर जो होना है, आपने मोबाइल को एक बार जो नहीं है पावर ऑन का बटन दबा के देखना है। एकदम से अगर वो ब्लिंक करे ना कि 0% पे, यानी कि 1 हफ्ता मैंने आपको बता दिया, 40% 30% है, 2-3 दिन पक्का आपने मोबाइल को तंग नहीं करना, बार-बार पावर ऑन करके नहीं देखना, छोड़ देना है। जो अगर आपका 100% है, आपने 1 हफ्ते के लिए छोड़ देना। उसके बाद जब हो जाएगा, आपका बैटरी ड्रेन आउट हो जाएगी, आपने पावर का बटन दबा के चेक करना है। करेंगे एकदम से ब्लिंक होगा। अगर ब्लिंक हो, आपने क्या करना है, फिर आपने चार्जिंग इसको लगाना है। चार्जिंग लगाना है, मोबाइल को छोड़ नहीं देना जिस जगह पे पड़ा होगा। 2 सूरत-ए-हाल होगी। एक, अगर तो मसला थोड़ा कम हुआ कि अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई तो चार्जिंग लगाने से ऑटोमेटिकली थोड़ी-सी चार्ज करेगा, ये ऑन हो जाएगा खुद ही, यानी कि इसकी स्क्रीन शो हो जाएगी आपको। आपको पावर का बटन नहीं दबाना पड़ेगा। जो अगर मसला ज़्यादा है आपके मोबाइल का ये वाला, फिर आपको एहतियात ये करनी है कि चार्जिंग आपने लगानी है, लेकिन आपने मोबाइल देखते रहना है। 2 से 3% आपका जैसे ही हो, आपने पावर का बटन दबाना है और दबा के रखना है जब तक कि आपको पोको का वो जो नहीं है शो ना हो जाए मोनोग्राम। तो जब वो होगा उसके बाद जाके ये ऑन होगा। अगर आपने चार्जिंग इसकी ज़्यादा होने दे दी बिलफर्ज़ 10% तक फिर पहुँच गई, तो फिर ये क्या मसला है कि अगर आपका पावर आप दबा के रखते हैं, डेड बूट का हो जाता है, वही प्रॉब्लम नहीं ऑन होता, तो अब आपको 10% को ड्रेन आउट करने के लिए फिर मोबाइल को 2-3 दिन के लिए रख देना पड़ेगा। तो इसलिए अगर तो ज़्यादा मसला है तो आपने मोबाइल को हाथ में रखना है, जैसे ही 2-3% तो आपने फ़ौरन ऑन करना है। नहीं होता, आपने चार्जिंग निकाल लेनी है, फिर मोबाइल को आपने दोबारा छोड़ देना। उस दिन आपको मोबाइल दोबारा जो नहीं है आपको शो नहीं करेगा कि चार्जिंग वाला ऑप्शन या 0% बैटरी का, बेशक आप जितनी मर्जी पावर बटन दबाए। एक दिन के लिए आप फिर छोड़ दें, 2-3% की बता रहा हूँ। उससे नेक्स्ट डे आपने फिर यही काम करना है, जब ड्रेन आउट हो चुका होगा लगाना है, 2-3% पे दोबारा करना है। एक नहीं, दो नहीं, तीसरी अटेम्प्ट पे ही हो जाएगा। नहीं तो अगर अच्छी किस्मत हुई, पहली अटेम्प्ट पे ही आपका हो जाएगा। और अगर उससे अच्छी किस्मत हुई, जब चार्जिंग आप लगाएंगे हफ्ते बाद या 2-3 दिन बाद, डिपेंड करता है कितनी परसेंट पे बैटरी पे आपका डेड बूट का ये यानी कि मोबाइल हैंग हो गया था, प्रॉब्लम आया था, उस हिसाब से आपका उसके बाद जब चार्जिंग लगाएंगे खुद ही ऑन हो जाएगा। ना हुआ तो मैंने आपको ये तरीका बता दिया कि आपने एहतियात करनी है, तो 3% से ऊपर नहीं जाने देना और ये आपने बार बार रिपीट करना है, इतने में मोबाइल आपका ऑन हो जाएगा। मेरे साथ यही था कि मैंने आपको दिखा दिया कि सारा तोड़ा हुआ, और इस वक्त देखिए आप ये मोबाइल ठीक ठाक चल रहा है। एक चीज और, जब आपका मोबाइल इन केस इस तरीके से ऑन हो जाता है, आपने इसको फैक्ट्री रिसेट मारना है। अगर क्योंकि ज़्यादातर ये मसला तब आएगा जब हम इसको अपडेट कर देते हैं, इसके प्रोसेसर के अंदर वो कैपेबिलिटी नहीं है। जो न्यू सॉफ्टवेयर की अपडेट आ रही है 5.10 वगैरह जो कुछ भी है, ये उसको चला नहीं सकता। आपने क्या करना है कि आपने फ़ौरन फैक्ट्री रीसेट मार देना, वापस इसको ओरिजिनल ले आना है, क्योंकि इसका प्रोसेसर में इतना उन्होंने जान डाली नहीं है, इसलिए तो ये इतना सस्ता मोबाइल था। सिर्फ बैटरी की वजह से हम लोग लेते, बाकी मोबाइल बहुत अच्छा, लेकिन प्रोसेसर इसका इंतहाई बेकार था। तो अगर आप बाहर से अपग्रेड कराना चाहिए, इस मसले से भी नहीं हल हो रहा, देख ले आप, चॉइस देख ले, नहीं तो 10-12 हज़ार में भी बड़े अच्छे मोबाइल आ रहे हैं। बाहर से कराने जाएंगे 8 हज़ार मिनिमम है, नहीं तो 10 हज़ार में भी, और उसमें आपको बताएंगे कि 50-50% चांसेस है। तो ये इस मरीज का इलाज था जो मैंने दरियाफ्त किया, तो मैंने कहा मैं आपसे शेयर करूं, क्योंकि मैं सेम सिचुएशन से गुजरा था। टाइम पास के लिए जो मोबाइल अच्छा है, यानी कि बैटरी के लिए यूज करते रहे, टिकटॉक वगैरह देखते रहे, तो उसके लिए ठीक है। तो अगर चल पड़े तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर आपकी चॉइस है, चाहे आप मार्केट से ठीक कराने का रिस्क लेना चाहते हैं या कराना चाहते हैं, या दूसरा मोबाइल लेना चाहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये व्लॉग यूजफुल साबित होगा। अपनी दुआ में याद रखें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।